वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रेलवे एग्ज़ाम स्पेशल। बच्चों, रेलवे एनटीपीसी एग्ज़ाम के तहत एनटीपीसी में जो 12 तारीख को टाइपिंग टेस्ट की शिफ्ट फर्स्ट को रद्द कर दिया गया था, जो कि एक टेक्निकल इशू के कारण रद्द हुआ था, उसको रीशेड्यूल कर दिया गया है। रीशेड्यूल एग्ज़ाम डेट जारी हो चुकी है बच्चों। रीशेड्यूल एग्ज़ाम डेट 27 अगस्त को है तथा उसका सिटी इंटीमिनेशन, जो कि कहने का मतलब जो सिटी बताई जाती है कि आपका टाइपिंग टेस्ट कहाँ लगेगा, वो 19 अगस्त को जारी हो जाएगा। और बच्चों, टाइपिंग की तैयारी जारी रखें, दिन कम बचे हैं, अच्छा प्रयास करें और अपनी टाइपिंग को क्लियर करें, जिससे कि आपकी कोई ना कोई पोस्ट होल्ड हो जाएगी बच्चों। ठीक है, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।